सो है गाइस, तो कैसे हो आप सब? आशा करता हूँ बढ़िया है। तो गाइस बढ़िया रहना। तो आज का वीडियो के अंदर मेन जो टॉपिक है बेस्ट पीसी अंडर 80K 80,000 के अंदर आप लोगों को ये भी पीसी बिल्ड करना है तो ये वीडियो को लास्ट तक देखो एंड जितना सारे लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मैं दे दूंगा, तो आप लोग जाके एक बार चेकआउट कर लेना। अमेजन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगा। सारे जितना सारे पार्ट्स है, चाहे मदरबोर्ड पीसी का जो भी है, सारे लिंक मैं दे दूंगा वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर। तो गाइस आज का वीडियो के अंदर जो मेन टॉपिक हो रहा है बेस्ट पीसी अंडर 80K, तो 80K के अंदर कौन सा पीसी यहाँ पे बेस्ट होगा और मैं बताऊंगा, और साथ में बताऊंगा यहाँ पे जो मेन जो गाइस यहाँ पे काम होता है सीपीयू का गाइस काम होता है। गाइस मॉनिटर खाली देखने के लिए सीपीयू का जो मेन जो काम है ना, एंड मदरबोर्ड प्रोसेसर ग्राफिक्स कार्ड, तीनों चीज गाइस यहाँ पे मेन होता है और तीनों चीज ही मैं यहाँ पे सही मैं बताऊंगा। ओके, तो ऑब्वियसली देखो कोई भी दुकानदार आपको चुना नहीं लगा सकता है, क्योंकि ये जो पीसी के अंदर आप लोग खुद अगर बिल्ड करोगे तो भाई कोई भी परेशानी आपको देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि मैं भी एक गेमर है। मैं भी गाइस 3 साल से गेम खेल के आ रहा हूँ। मेरा जो पीसी है पूरा एकदम गेमिंग पीसी है। मैं जो माउस यूज करता हूँ लॉजिटेक का माउस यूज करता हूँ, साथ में मेरा प्रोसेसर सारे कुछ। ये जो राउटर देख पा रहे हो, ये राउटर का गीगा राउटर है एंड साथ में 5G राउटर है। बहुत अच्छा यहाँ पे पिंग भी देता है, बहुत अच्छा पिंग भी देता है। जो बंदा गेम खेलता है वो लोग भाई जानता है गेम खेलने के लिए पिंग का कितना ज्यादा जरूरी है। तो भाई मैं खुद एक गेमर हूँ और मेरे को पूरा नॉलेज है गेमिंग पीसी भाई कैसे बनाता है। आज जो मैं पीसी का मैं बात कर रहा हूँ, वीडियो एडिटिंग गेमिंग चाहे भाई कोई भी कुछ भी काम करो मक्खन की तरह चलेगा। तो ऑब्वियसली वीडियो को लाइक करो और अपने दोस्तों को बस वीडियो को जो शेयर करो। सो गाइस चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस फाइनली हम लोग आ चुके हो पीसी का स्क्रीन के अंदर, और आज हम लोग बताएंगे जो ये जो मेन जो सीपीयू के अंदर क्या कुछ मैंने डाल दिया वो भी हम लोग बताएंगे, और क्या कुछ मैंने पार्ट्स यहाँ पे मैं यूज करूंगा वो भी हम लोग बताएंगे। और 80,000 के अंदर बेस्ट पीसी बनेगा। आज का वीडियो लास्ट तक देखो एंड वीडियो के अंदर लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करो और अपने दोस्तों को बस वीडियो को जो शेयर करो, और ऑब्वियसली चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि ये वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो हो रहा है। कोई दुकानदार तुम लोग को इतना अच्छा से नहीं बता पाएगा जितना मैं तुम लोग को सजेस्ट करूंगा, ठीक है। तो चलिए गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे पीसी का स्क्रीन मैंने ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद अभी मैं तुम लोग को मेन जो बात है सीपीयू का जो मेन जो बात है, यहाँ पे प्रोसेसर को लेके बताएंगे, मदरबोर्ड को लेके बताएंगे, सीपीयू कूलर को लेके बताएंगे, सारे कुछ मैंने यहाँ पे कवर करेंगे आज का वीडियो के अंदर। तो ऑब्वियसली गाइस एक लाइक बनता है, इतना मेहनत करके एक मैं वीडियो बना रहा हूँ तो ऑब्वियसली एक लाइक गाइस होना चाहिए। सबसे पहले गाइस बताएंगे प्रोसेसर को लेके इंटेल कोर i5, एंड ये जो प्रोसेसर ना बहुत अच्छा प्रोसेसर है। इसके अंदर तुम यार DDR4 का रैम भी लगा सकते हो, DDR5 का भी रैम लगा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो DDR5 का भी रैम लग जाएगा, DDR4 का भी रैम लग जाएगा, ठीक है। तो ये जो प्रोसेसर ना ITX ग्राफिक्स कार्ड भी सपोर्ट करेगा, साथ में ATX मदरबोर्ड भी सपोर्ट करेगा। ये जो प्रोसेसर ना बहुत अच्छा लगा। ये 13,000 आप लोगों को देखे ले पाओगे एंड ऑफलाइन जाने के बाद 12 से 13,000 के अंदर आराम से मिल जाएगा। तो ऑब्वियसली अगर तुम लोग ऑनलाइन से लेना है तो अमेजोन से बाय करो। मैंने कहा इसी पे वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मैंने लिंक दे दिया, सारे लिंक आप लोग जाके चेकआउट कर सकते हो। अगर तुम ऑफलाइन से ले रहे हो तो ऑब्वियसली 2 से 4 दुकान देखने के बाद ही प्रोडक्ट को बाय करो। इंटेल कोर i5 को जो मैंने प्रोसेसर का बात किया, उसको ठंडा रखने के लिए एक कूलर भी चाहिए। तो हम लोग के पास तो यार बजट तो ज्यादा नहीं है, क्योंकि यहाँ पे 2500 के अंदर डीपकूल का अच्छा खासा यहाँ पे कूलर भी देखने को मिलेगा। तो ये कूलर के अंदर भी आप लोग जा सकते हो, बहुत अच्छा बेनिफिट मिलेगा। एंड साथ में इसका जो परफॉर्मेंस है ना बहुत अच्छा, क्योंकि आपका जो सीपीयू का जो कूलिंग है ना बहुत अच्छा से कूलिंग कर पाएगा। गाइस मेन जो बात है मदरबोर्ड, क्योंकि पीसी के अंदर मेन जो काम होता है मदरबोर्ड से सारे कुछ यहाँ पे सारे जगह पे लाइन यहाँ पे जाता है मदरबोर्ड के अंदर। रैम कहाँ लगाओगे मदरबोर्ड के अंदर, प्रोसेसर कहाँ लगाओगे मदरबोर्ड के अंदर, SSD कहाँ लगाओगे मदरबोर्ड के अंदर। तो मदरबोर्ड अगर सही से अगर काम नहीं करेगा ना, पूरा पीसी भाई यहाँ पे हैंग मार देगा, ठीक है। क्योंकि मैंने जब 2019 पे जब मैंने पीसी बिल्ड किया, मेरा उस टाइम मदरबोर्ड सही नहीं था और मेरा पीसी क्या होता है कभी कभी गाइस यहाँ पे हैंग हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो मेन जो डिजाइन है ना, मदरबोर्ड तुम लोग को सही से लेना पड़ेगा। ओके, सबसे पहले मैं बताऊंगा MSI Pro V760M जो मदरबोर्ड है, वाईफाई मदरबोर्ड है। लैंड लगाने का कोई यहाँ पे झमेला नहीं है, सिर्फ वाईफाई ऑन करो एंड मदरबोर्ड को आराम से यूज करो। DDR5 का रैम यहाँ पे लग जाएगा, साथ में ATX का मदरबोर्ड है। बहुत अच्छा गेमिंग तो भाई पूरा मक्खन की तरह चलेगा भाई। आंख बंद करके भाई ये मदरबोर्ड को ले लो, बहुत अच्छा मदरबोर्ड है, ठीक है। तो इसका जो गाइस प्राइस है अराउंड गाइस 19,600 प्राइस है, 20,000 आप लोग बोल सकते हो। बट अगर ऑफलाइन के अंदर जाओगे 17 से 18,000 के अंदर आराम से मिल जाएगा। अगर तुम ज्यादा जैसे अगर मैं बोलो दिल्ली मार्केट एंड कोलकाता का जो चांदनी मार्केट जाओगे तो यहाँ पे क्या होता है 15 से 16,000 के अंदर भी देखने को मिलेगा। ऑफलाइन ऑनलाइन से भी ज्यादा सस्ता भाई ऑफलाइन मिलता है, ठीक है। तो आप लोग ट्राई करो ऑफलाइन से बाय करने के लिए। तो अभी हम लोग बताएंगे मदरबोर्ड तो भाई कम हो चुका है, अभी मेन जो काम है रैम का काम है। तो यहाँ पे 16GB का DDR5 का रैम बताया, 1000 मेगाहर्ट्ज का रैम यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ, 6000 मेगाहर्ट्ज। भाई देखो मैं 32 मेगाहर्ट्ज का रैम यूज कर रहा हूँ, 3200 मेगाहर्ट्ज का रैम यूज कर रहा हूँ, बट बहुत अच्छा है। बट यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ 6000 मेगाहर्ट्ज का रैम। तो भाई यहाँ पे पूरा मक्खन की तरह चलेगा, आग बंद करके ये इसको ले
ले सकते हो। और आपके पास पैसा थोड़ा ज्यादा है तो 16 GB का दो लगा लो, 32 GB का रैम हो जाएगा भाई। यहाँ पे GTA 5 खेलो, चाहे कोई भी गेम खेलो, आराम से मक्खन की तरह भाई यहाँ पे काम चलेगा, ठीक है भाई। रैम का तो भाई यहाँ पे काम हो चुका है। अभी मेन जो बात है ग्राफिक्स कार्ड एंड 4060 का जो ग्राफिक्स कार्ड है, तीन फैन लेने का क्या फायदा है भाई। ग्राफिक्स कार्ड ओवरहीट नहीं करेगा एंड साथ में परफॉर्मेंस यहाँ पे बहुत अच्छा देखने को मिलेगा, कूलिंग भी बहुत अच्छा होगा एंड साथ में यहाँ पे 30,000 के अंदर देखने को मिलेगा ग्राफिक्स कार्ड को। 8 GB का ग्राफिक्स कार्ड, DDR6 का ग्राफिक्स कार्ड देखने को मिलेगा एंड साथ में यहाँ पे 8K वीडियो भी चला पाओगे ये ग्राफिक्स कार्ड के अंदर। मतलब कितना ज्यादा एडवांस ग्राफिक्स कार्ड है वो एक बार गाइस सोच लेना। तो मेरे को तो भाई बहुत ज्यादा पसंद आ चुका है। RTX 4060 ग्राफिक्स कार्ड है, साथ में तीन फैन देखने को मिलेगा, 8 GB का ग्राफिक्स कार्ड है एंड गीगाबाइट का ग्राफिक्स कार्ड आंख बंद करके ले सकते हो, क्योंकि मैं भी यूज किया गीगाबाइट का बहुत सारा कोर्स यार, बहुत अच्छे से चलता है, ठीक है। अभी आप लोग गाइस बात करेंगे SSD को लेके। तो यहाँ पे SSD मैंने यूज किया 1 TB का SSD। तो आप लोग भाई कोई भी SSD के अंदर जा सकते हो, बट मेरे को लग रहा है XPG SSD ना ये भी बहुत अच्छा है एंड साथ में बहुत सारा कंपनी भी आता है। तो आप लोग एक बार देख लेना जो MB, ठीक है, ये कितना MB मतलब ये ट्रांसफर करेगा। तो गाइस देखो 4000 के अंदर MB यहाँ पे ट्रांसफर करेगा, ठीक है। 3200 MB यहाँ पे ट्रांसफर कर पाएगा ये SSD, मतलब बहुत फास्ट SSD आप लोग बोल सकते हो। तो ऑब्वियसली इतना मेहनत करके एक वीडियो बनाने के लिए एक लाइक चाहिए एंड चैनल के ऊपर नया हो तो ऑब्वियसली सब्सक्राइब करो और अपने दोस्त को बस ये वीडियो को जो से शेयर करो। तो ये SSD के अंदर जा सकते हो, 5200 रुपीज प्राइस है और ऑफलाइन के अंदर जाओगे तो 4 से 5000 के अंदर देखने को मिलेगा। सबसे पहले जो मेन जो बात है पावर सप्लाई, पीसी को मेन जो ग्राफिक्स कार्ड के अंदर पावर कहां से मिलेगा, पावर सप्लाई से मिलेगा। रैम के अंदर पावर कहां से मिलेगा, पावर सप्लाई से मिलेगा। मदरबोर्ड को कहां से मिलेगा, सारे जो मेन जो काम है ना पावर सप्लाई को लेकर, ठीक है। यहाँ पे जानने का कोई दिक्कत नहीं है। 650 वाट, तो ये जो 650 वाट मैंने बोल दिया, 50,000 का भी ग्राफिक्स कार्ड लगा दूंगा, मतलब 1 लाख का भी ग्राफिक्स कार्ड लगा दूंगा ना तो कोई दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि भाई 650 वाट का ग्राफिक्स कार्ड है, 650 वाट का पावर सप्लाई है, मतलब बहुत अच्छा पावर सप्लाई है एंड कूलर मास्टर का पावर सप्लाई है। इसका जो प्राइस है ना 5500 प्राइस है और ऑफलाइन के अंदर जाओगे तो 5000 के अंदर मिल जाएगा, ये गारंटी है, ठीक है। अभी हम लोग बात करेंगे कैबिनेट को लेकर। सो गाइस ये जो गैलेक्सी का जो कैबिनेट ना बहुत अच्छा कैबिनेट है, ये आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है आप कहाँ जाना चाहोगे। तो मेरे को लग रहा है ये जो कैबिनेट ना यूनिक कैबिनेट है, इसके अंदर तुम लोग 4 बिल्ड फैन देखने को मिलेगा, इनबिल्ट फैन तुम लोगों को देखने को मिलेगा। 4 फैन यहाँ पे ऑलरेडी इंस्टॉल है, ठीक है। तो ऑब्वियसली इसके अंदर जा सकते हो गैलेक्सी का जो 8GB जो यहाँ पे कैबिनेट है ना बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। तो मेरे को भी बहुत अच्छा लगा, क्योंकि इसके अंदर भाई देखो हम लोगों को पीसी के अंदर क्या होता है, ये 4 बोल्ट खोलो, उसके बाद ये जो ग्लास को यहाँ पे देखो, यहाँ पे फोकस करो, ये जो ग्लास को तुम लोग को निकालना पड़ेगा, ठीक है। बट यहाँ पे क्या होता है ना, एक डोर जैसा दिया है, तो इसके अंदर भाई कोई दिक्कत नहीं है। बहुत अच्छा एडवांस फीचर्स अगर तुम लोग को लेना चाहोगे तो इसके अंदर जा सकते हो, क्योंकि पीसी का अगर कोई रैम लगाना है, पीसी साफ करना है तो बार बार तुम लोग को ये खोलने का कोई जरूरत नहीं है। सिर्फ 2 स्क्रू यहाँ पे निकाल दो और इसको भाई तुम लोग खोल दो, मतलब आराम से हो जाएगा, ईजी काम है, ओके। तो ऑब्वियसली यार मेरे को लग रहा है यही सबसे ज्यादा अच्छा है, ठीक है। तो मैंने सारे कुछ तो मैंने बता दिया। अभी मेन जो बात है मॉनिटर, भाई देखो मॉनिटर ये अपनी हिसाब से बाय करो। अगर तुम लोग को एडिटिंग करना है तो बहुत बड़ा वाला मॉनिटर चाहिए, अगर तुम लोग गेमिंग करना है बहुत ज़्यादा पावरफुल मॉनिटर चाहिए, जैसे 24 इंच का मॉनिटर जैसे भाई 10,000 के अंदर भी आता है, 24 इंच का सेम मॉनिटर 20,000 30,000 के अंदर भी आता है, ठीक है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है आप कहाँ जाना चाहोगे। तो मेरे को मानना है अगर तुम लोग को मॉनिटर लेना है तो भाई ऑब्वियसली एक ये वीडियो के अंदर कमेंट करके बता दो, तो डेडिकेटेड एक मैं वीडियो बनाऊंगा कौन सा मॉनिटर गेमिंग के लिए बेस्ट होगा, कौन सा मॉनिटर शेयर मार्केट के लिए बेस्ट होगा, कौन सा मॉनिटर वीडियो एडिटिंग के लिए बेस्ट होगा। तो ऑब्वियसली गाइस वीडियो के अंदर कमेंट करो, मैं तुम लोगों को वीडियो लेके आ जाऊंगा, ओके। तो ऑब्वियसली वीडियो को लाइक, ये जो टोटल पीसी कितना तक बिल्ड हुआ, तो गाइस 82 से 83,000 तक जा सकता है, प्रॉपर 80,000 के अंदर नहीं हुआ। तो ऑब्वियसली ऑफलाइन के अंदर जाओगे तो और भी तुम लोग को 2-3 हजार कम देखने को मिलेगा, ठीक है। तो वीडियो के अंदर एक लाइक करो एंड ऑब्वियसली लाइक होना चाहिए यार वीडियो के अंदर, और जल्दी 1K सब्सक्राइबर कंप्लीट कर दो, क्योंकि मेरा ड्रीम है 1K सब्सक्राइबर कंप्लीट करने के लिए। एंड चलिए आज का वीडियो इतना ही एंड टाटा बाय बाय, मिलते हैं यार नेक्स्ट वीडियो के अंदर।